और इसमें साउंड का फॉल्ट है। अब ये हमारा साउंड ऑपरेशन हो गया, आप देख सकते हैं। और इसमें टिक टिक की आवाज़ आ रही है और कोई साउंड नहीं है उसके अंदर। हम इस सेट को ओपन कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारा फ़ोन ओपन हो चुका है। सबसे पहले इसकी रिंगर डब्बी चेक करेंगे कि हमारी रिंगर डब्बी ओके है कि नहीं है। आप देख सकते हैं ये हमारी रिंगर डब्बी ओके है। आप इसमें देख सकते हैं ये हमारी रिंगर डब्बी ओके है हमारी। अब हम इसकी सप्लाई चेक कर लेते हैं। एक पॉइंट हम ग्राउंड पे रखेंगे, एक पॉइंट ग्राउंड पे रखेंगे और एक पॉइंट को इसके रिंगर डब्बी के टिप्स पे रखेंगे। आप देख सकते हैं सप्लाई आ रही है। आप ये हमारी ये सप्लाई शॉर्ट है। आप देख सकते हैं हमारी ये सप्लाई ग्राउंड हो रही है और हमारी ये टिप्स आप देख सकते हैं। ये हमारी ये टिप्स ये देख सकते हैं हमारी ये। हमें अगर आईसी पता करना है कि हमारी रिंगर आईसी कौन सी है, क्या है, तो हमें सबसे पहले रिंगर टिप्स पे एंड मीटर को रखना है, एक पोर्ट को, और दूसरे पोर्ट को हमें चेक करना है। आप देख सकते हैं ये हमारी इस रजिस्टेंस पे बजर बोल रहा है। और तो ये हमारी TFA आईसी, ये हमारी रिंगर आईसी है, साउंड आईसी है ये हमारी। और एक पॉइंट की सप्लाई ओके है और दूसरे पॉइंट की हमारी सप्लाई ग्राउंड है। अगर हमें किसी भी फ़ोन में आईसी का पता करना है कि हमारी आईसी रिंगर आईसी कौन सी है, तो एक टिप्स को हम रिंगर आईसी के टिप्स पर रखेंगे और दूसरी टिप्स को हम जहाँ पर भी हमें बीप मिलेगा, जैसे हमारी ये रेजिस्टेंस के पास में बीप है तो इसी के पास में हमारी रिंगर आईसी होती है, उसी की सप्लाई, उस रेजिस्टेंस की सप्लाई हमारी रिंगर आईसी में गई हुई होती है। जैसे हमारी ये TFA है, इसकी सप्लाई हमारी यहाँ पर इसकी वैल्यू बोल रहा है, यहाँ दिखा रहा है। तो हमारी ये TFA आईसी, ये रिंगर आईसी है, बनाई नहीं थी तूने। ये हमारी रिंगर आईसी हो गई TFA 9890 है। और हम इसको हम सबसे पहले अपना ये पत्ता हटा के देखेंगे कि ये हमारा पत्ता, ये हमारी रिंगर टिप्स शॉर्ट तो नहीं है। आप देख सकते हैं ये हमारी कोई रिंगर टिप्स शॉर्ट, ये रिंगर आईसी शॉर्ट नहीं है। तो पत्ता हम दोबारा लगा के चेक करेंगे। आप देख सकते हैं ये हमारा ये पत्ता शॉर्ट है। और तभी करके देख लिया है। अब मैं इसकी साउंड आईसी ये चेंज करूँगा। मैंने आपको बताया था सप्लाई कैसे चेक करते हैं कि हमें कैसे पता करना है कि हमारी साउंड आईसी कौन सी है। ये हमारी साउंड आईसी है। अब हम इसको चेंज करेंगे और ये हमने मदरबोर्ड निकाल लिया है और हम अभी अपनी साउंड आईसी चेंज करेंगे। आप देख सकते हैं ये हमारी आईसी है, साउंड आईसी TFA 9890A। डिसोल्डिंग वायर की मदद से हम बोर्ड को क्लीन कर रहे हैं।
तुम्हें बुला रहा, आ जाओ। हाँ बोल तो। ये हमारा बोर्ड क्लीन हो चुका है। हम आईसी को रिप्लेस न्यू आईसी लगाएंगे। न्यू साउंड आईसी है और हम इसको चेंज करेंगे। और ये हमने न्यू साउंड आईसी हम इसको लगा रहे हैं इसमें। हमारा बोर्ड फुल हो चुका है। हम इसको पैक करके चेक करते हैं। हमने साउंड आईसी चेंज करी है। इसके अंदर आप देख सकते हैं TFA, इस आईसी का नंबर आप देख सकते हैं TFA 9890A। और हम इसको चेक करेंगे कि हमारा फॉल्ट दूर हुआ है कि नहीं हुआ है। ये हमारा सेट ऑन हो चुका है। ये हमने ये आईसी चेंज की है। अब ये आप देख सकते हैं, ये हमारा साउंड ऑप्शन और ये हमारी ये आवाज़ आ चुकी है हमारी, आप देख सकते हैं। ये हमारा फॉल्ट दूर हो चुका है। मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर हमें किसी भी फ़ोन में साउंड आईसी का पता करना है तो सबसे पहले हमें एक टिप्स स्पीकर पॉइंट पे रखना होगा और दूसरे को हमें ये चेक करना होगा कि जो हमारे पास में जो ब्लैक रेजिस्टेंस होती है ना, अगर ये हमारी इनके पास में बीप बोलता है, हमारी सप्लाई स्पीकर की सप्लाई बोलती है, तो ये समझ लीजिएगा कि अगर जहाँ हमारी ब्लैक स्पीकर की सप्लाई बोल रही है तो उसी के पास में ही हमारी साउंड आईसी होती है। ये हमारी साउंड आईसी है।